स्वागत करता हूँ आपको इस मेरी नई वीडियो में। इस वीडियो में आपको मैं तरह तरह के बहुत अच्छे आपके लिए फैक्ट लेके आया हूँ। उससे पहले एक छोटी सी बात बता देता हूँ। अगर आपने मेरे चैनल हम्मा जी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरी हर नोटिफिकेशन हर नई वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप तक पहुँचे, और ये बिल्कुल फ्री में है। अब बताता हूँ एक और बात छोटी सी कि कुछ लोगों ने मुझे इतना प्यार किया, कमेंट में लिखा कि बहुत खूब की, इतना बहुत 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 शुक्रिया आपको नई नॉलेज देने के लिए। उन्हें मैं बहुत बड़ा धन्यवाद कहता हूँ। और एक चैनल है हदीस इन्फॉर्मेशन AR, उन्होंने भी कमेंट किया है। वो मेरे भाई हैं, उनका भी एक चैनल है, वो हदीस के बारे में बताते हैं। अगर आप उन्हें सब्सक्राइब करना चाहते हो कर लो, और उनके चैनल पे जाइए, आप ज़रूर करिए सब्सक्राइब तो, और मेरे चैनल पे भी सब्सक्राइब कर दिएगा। अब शुरू करते हैं इस नए फैक्ट की तरफ। बर्ड आप क्या हो गए, एक चिड़िया लेकिन बर्ड के ऊपर एक फैक्ट बताता हूँ आपको। बर्ड हम छूते हैं ना, उसे पालते हैं, कुछ नहीं होता, बस पालते हैं, अपने हाथ में लेते हैं, खेलते हैं उससे। लेकिन एक बर्ड ऐसी है जो हाथ लगाते हैं ना हम उसे, मर जाएगी वो। अगर हम उसे हाथ लाएंगे तभी तो वो मर जाएगी। और उस बर्ड का एक नाम भी है, उस बर्ड का नाम है टिटोनी। थोड़ा अजीब सा नाम है ना, लेकिन उस बर्ड का नाम है टिटोनी। यस, और जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा और लाइक कर दिएगा। गाइस, इलाहाबाद एक बहुत अच्छा शहर है। वहाँ वो कहाँ पर स्थित है, भारत में, सबको पता है। और इलाहाबाद में आके आप रहते हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। मैं इलाहाबाद में नहीं रहता, मैं अलीगढ़ में रहता हूँ। अगर आप रहते हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। और इससे एक जुड़ा अमेजिंग फैक्ट बताता हूँ आपको। हमारे भारत की सर एक दिन के लिए राजधानी इलाहाबाद ही बनी थी। आपने कई बार सुना होगा, कौन है ये, कौन सा स्टेट, कौन सा सिटी है जो हमारे भारत की एक दिन के लिए राजधानी बनी थी। फिलहाल इस टाइम तो लखनऊ है, लेकिन पहले टाइम एक दिन के लिए राजधानी हमारे भारत की इलाहाबाद बनी। गाइस, क्रैब आपको यहाँ नहीं मिल सकते, कोई सिटी में बहुत मुश्किल से मिल सकते हैं। क्रैब जानते हो ना, केकड़े वेकड़े ये सब, वो आपको समुद्र के किनारे में बहुत सारे मिलेंगे। लेकिन एक क्रैब ऐसा है जिसका खून रेड नहीं बल्कि ब्लू होता है, और ब्लू होता नहीं है, कुछ और कलर होता है। लोग उसमें ऑक्सीजन मिला देते हैं ना, इसलिए वो ब्लू बन जाता है। और इसी से जुड़ा एक अमेजिंग फैक्ट बताता हूँ। उस क्रैब का नाम है हॉर्स शुई क्रैब। ये असल में बहुत खतरनाक क्रैब है।